फ्लिपकार्ट से ये माइक मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है। पहले इसको ओपन करते हैं, इसकी ऑडियो क्वालिटी भी हम चेक करेंगे। पहले इसको अनबॉक्स करते हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी आप देख सकते हो, एक कॉलर होल्डिंग पिन भी साथ में आती है। अब तक जो आप वॉइस सुन रहे थे और अब ये जो वॉइस है ये इस माइक की है। आप सुन सकते हो कि ऑडियो क्वालिटी कैसी है। वॉइस जो है एडिटेड है। तो कैसा लगा आपको ये माइक, कमेंट्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें।